मैं अजवाइन हूँ। सर्दी लगने पर नाक से पानी आना कम करता हूँ और जकड़न को धीरे धीरे खत्म करता हूँ। मैं भाप हूँ। सर्दी में नाक जाम हो जाए तो मैं लगातार अंदर जमा बलगम ढीला करता हूँ और सांस लेने का रास्ता साफ करता हूँ। मैं तुलसी हूँ। सर्दी या एलर्जी में नाक की परेशानी कम करता हूँ और सांस को साफ रखता हूँ। मैं काली मिर्च हूँ। सर्दी में नाक से पानी आना कम करता हूँ और ठंड के असर को रोकता हूँ। मैं नमक वाला पानी हूँ। सर्दी में नाक को अंदर से साफ करता हूँ और जमी गंदगी बाहर निकालता हूँ।